कुछ दिनों से मुझे तलाश था एक शार्प नाइफ। अमेज़न से सर्च करते हुए मुझे बहुत सारे ऑप्शंस मिले, उसमें मुझे पसंद आया गोदरेज कार्टिनी। मैंने ऑर्डर कर दिया और नाइफ में देखने में भी बहुत बढ़िया था और हाथ में फील भी बढ़िया आ रहा था। मैं थोड़ा देख के इम्प्रेसिव हुआ कि नाइफ इतना शार्प था, और इधर मैं थोड़ा कूल पोज मारते हुए नाइफ के साथ, और मैंने जब अनियन काटने की बारी आई तब नाइफ बहुत ही स्मूथ था और अच्छे से कट रहा था। कमेंट करके बताइए आप मेरे जगह होते तो क्या खरीदते।